गोकुल गांव में एक प्यारा सा बालक रहता था जिसका नाम था कृष्ण। सब उसे प्यार से कान्हा, गोपाल और नंदलाला कहते थे। उसकी बड़ी बड़ी काली आंखें, घुंघराले बाल और चेहरे पर हमेशा खिली मुस्कान सबका मन मोह लेती थी। माँ यशोदा उसे बहुत दुलार करती थी, लेकिन कान्हा की शरारतें भी कम नहीं थी। एक दिन की बात है, सुबह सुबह माँ यशोदा घर के कामों में लगी थी। कान्हा अपने मित्रों के साथ खेल रहा था। खेलते खेलते कान्हा की नजर छत पर टंगी मटकी पर पड़ी, जिसमें ताजा माखन रखा था। कान्हा को माखन बहुत प्रिय था। उसने अपने दोस्तों की ओर देखा और मुस्कुराकर बोला, चलो आज माखन का मजा लेते हैं। सभी मित्र मिलकर योजना बनाने लगे। किसी ने कहा, कान्हा, मटकी बहुत ऊंचाई पर है, हम कैसे पहुँचेंगे? कान्हा ने तुरंत उपाय बताया, हम सब एक के ऊपर एक खड़े हो जाएंगे। यह सुनकर सभी मित्र खुश हो गए। सबसे नीचे एक मजबूत बालक खड़ा हुआ, उसके ऊपर दूसरा, फिर तीसरा और सबसे ऊपर चढ़ गए नन्हे कान्हा। धीरे धीरे कान्हा मटकी तक पहुंच गया। उसने मटकी को थोड़ा झुकाया और माखन निकालकर खाने लगा। नीचे खड़े मित्र भी मुंह खोलकर इंतजार कर रहे थे। कान्हा सबको माखन बांटता जा रहा था। इतने में मटकी हिलने लगी और धड़ाम की आवाज के साथ टूट गई। माखन चारों ओर फैल गया। यह आवाज सुनकर माँ यशोदा दौड़ी चली आई। सामने का दृश्य देखकर वे समझ गईं कि यह शरारत किसकी है। माँ यशोदा ने गुस्से में कहा, कान्हा, फिर से माखन चोरी? कान्हा मासूम सा चेहरा बनाकर बोला, माँ, मैंने तो कुछ नहीं किया, यह तो बंदर खा गए। यह सुनकर सब बच्चे हंसने लगे। माँ यशोदा ने कान्हा को पकड़ लिया और बोली, आज तो तुम्हें बांध कर रखूंगी। उन्होंने रस्सी लाकर कान्हा को ओखली से बांध दिया। लेकिन कान्हा तो लीला करने वाले थे। वे धीरे धीरे ओखली को घसीटते हुए आंगन से बाहर ले गए। आंगन के बाहर दो बड़े पेड़ खड़े थे। कान्हा ओखली समेत उन पेड़ों के बीच से निकलने लगे। जैसे ही वे बीच में पहुंचे, ओखली अटक गई और दोनों पेड़ जोर से गिर पड़े। उन पेड़ों से दो दिव्य पुरुष प्रकट हुए। उन्होंने कान्हा को प्रणाम किया और कहा, हे प्रभु, आपने हमें श्राप से मुक्त कर दिया। यह सब देखकर गांव वाले चकित रह गए। उन्हें समझ आ गया कि यह कोई साधारण बालक नहीं है। माँ यशोदा भी यह दृश्य देखकर हैरान रह गई। नन्हे कान्हा के माखन चोरी की लीला आज भी हमें प्रेम, आनंद और भक्ति का संदेश देती है। जय श्री राधे कृष्ण।